शाबाश। नाम क्या है आपका? आफ्ताब अहमद। पूरी राइट साइड में बहुत ज़्यादा दर्द थी, पैर से लेके पूरा कंधा और गर्दन सर सारे में। पूरे राइट बॉडी में आपके जी। पेन था। जी। कब से था ये दिक्कत? ये 25 दिन से। जी। तब में और अब में कुछ अंतर लग रहा है आपको? बहुत अंतर है। तो ट्रीटमेंट सही हुआ आपका? जी। इस रिजल्ट से आप सेटिस्फाई हैं? जी। किसी और को नीड होगी तो क्या आप भेजना पसंद करेंगे? बिल्कुल।